अदूसा का वृक्ष लगभग 1 मीटर का होता है। यह अधिकतर सभी स्थानों में पाया जाता है। इसके पत्ते हरे होते हैं परंतु पकने पर पीले रंग के हो जाते हैं। फूल सफेद रंग का नागफेन के समान होता है। फूल तोड़कर दबाने से डंडी के समान मीठा स्वाद रस निकलता है। लाभ व उपचार। अदूसा बातकारक स्वर को मधुर करने वाला, कफनाशक, रक्तपित्त नाशक, कड़वा, कसला, हृदय को हितकारी, शीतल तथा श्वास, खांसी, ज्वर को क्षय आदि रोगों को नष्ट करने वाला होता है। अदूसा का फूल तपेदिक और सफरा रोग को शांत करता है और अदूसा का अर्क में सेंधा नमक मिलाकर गर्म कर पीने से खांसी दूर होती है। अदूसा के पत्तों काढ़ा से कुल्ला करने से दांतों का रोग और मुख के रोग दूर हो जाता है। अदूसा के पके पत्तों के रस में अथवा अदूसा की जड़ के काढ़ा में अभ्रक अथवा कांतिसार मिलाकर सेवन करने से दमा, खांसी, कमलावाय, प्रमेय और मूत्रघात, कफ ज्वर दूर हो जाता है। इसकी 6 ग्राम की मात्रा है। अदूसा के पके पत्ते में सेंधा नमक मिलाकर कपड़ा मिट्टी कर अन्य कंडों में फूंकने से भस्म तैयार होती है और अदूसा का सत शहद के साथ चाटे तो नक्सीर रोग और दमा रोग दूर हो जाता है और अदूसा का काढ़ा नमक मिलाकर पीने से पेचिश दूर होती है। 20 ग्राम अदूसे की छाल 125 ग्राम पानी में रात में भिगो दे। प्रायः छानकर काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर पीने से पित्त ज्वर दूर होता है। अदूसे के काढ़ा से कुल्ला करने से या भाप लेने से मसूड़े की सूजन और मुख के छाले दूर हो जाते हैं। अदूसे की छाल खांसी, दमा, पेट की पीड़ा को दूर करता है। अदूसा की छाल मुनक्का और हर का छिलका का काढ़ा मुंह से खून निकलने को बंद करता है। अदूसा के पत्ते का काढ़ा दिल की धड़कन को दूर करता है। काढ़ा पीने के बाद 50 ग्राम का खाना चाहिए। खाने से फल और दूध दोनों चाहिए। अदूसे की जड़ की लेप से विषैले फोड़े की जलन दूर होती है। कई दिनों तक लेप करने से फोड़ा पककर फूट जाता है। अदूसा की चाय बनाकर पीने से नींद आती है। अदूसा का काढ़ा लेने से नाक से खून का गिरना बंद होता है। अदूसा की चाय 15 दिन तक पीने से शरीर की खुश्की दूर होती है। अदूसे के 1 किलो पत्ते को कूटकर 4 किलो पानी में काढ़ा करें। 1 किलो पानी बाकी रहने पर छान ले। बाद में 3 ग्राम फिटकरी, 2 ग्राम हरड़ का चूर्ण और आधा ग्राम अफीम मिलाकर फिर पकावे। जब गाढ़ा हो जाए तो गोली बना लें। इस गोली को पानी में घिसकर लेप करने से आंखों का दुखना, लाली सूजन, दर्द और पानी का बहना आदि रोग दूर हो जाते हैं। हमारे चैनल पर है तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले।